एवरीवन, ये हमारा ग्राइंडर है। थी यहाँ पे ग्राइंडर लिखा है। आपको ग्राइंडर मोमेंट से इस पे सारा ग्राइंडर ओपन कर रहे हैं। ओपन करो। अच्छा, हम लोग आराम से बैठ कर खींचो। अच्छा, हम लोग ओपन कर रहे हैं। ओपन कर रहे हैं। इसको ओपन अच्छे से हम लोग स्टैंड अप कर लेते हैं। फिर हम लोग लास्ट में पकड़ रहे हैं। मेरा ग्राइंडर है। वाह, आपको अच्छा लग रहा होगा तो उल्टा करके गिराते हैं। अच्छा लग रहा है ना? आपको अच्छा लग रहा होगा तो आप बताइए ना। और मैंने ग्राइंडर आपको ये भी ग्राइंडर ये सब है। इससे आपका जूस भी बन सकता है। अच्छा, ओपन करेंगे। 1 मिनट। क्या था वो? तो हाय गाइस, ये ग्राइंडर है लेकिन हम लोग बता नहीं सकते कौन सा ग्राइंडर। रुको वन बाय वन। ग्राइंडर है, बता नहीं सकते। नया ग्राइंडर ये लड़की मस्ती करती रहती है। मैं तो सबक ये मस्त है। नेक्स्ट ओपन करते हैं। डर चढ़ गई है। और एक नीचे देखो, कैप गया होगा नीचे छोटा। नीचे का बॉक्स मिल गया। इधर आ जाओ, एक एक करके बताओ। एक बड़ा जार, एक जूसर छोटा किए और खजूर वाला। मैनुअल बुक है ना। हम लोग इसको अंदर देंगे। उसको इस एकदम फोटो के ऐप से करना है, इसलिए हम लोग कर रहे हैं। इस पे कौन सा कैप लेके हम लोग भेजे? आप बता दो ये कैप इस पे होगा। हम लोग पहले लगा रहे हैं इसकी।